इंडिया का सबसे पुराना तुरंत बन जाने वाला ड्रिंक और बिहारी लोगों का तो फेवरेट ही है। बचपन में ना मैंने भी बहुत पिया है और आज काफी सालों बाद मैं ट्राई करने जा रहा हूँ दोबारा। और भाई गर्मी के मौसम में इसे पीने का ना अलग ही मजा है। हाँ, तो आज मैं चना सत्तू ड्रिंक बना रहा हूँ, वो भी राजधानी चना सत्तू से। तो सबसे पहले 3 बड़े चम्मच चना सत्तू के साथ आधा कप पानी मिला लिया है और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। फिर डाल दिया है चीनी 2 बड़े चम्मच, साथ में 3 चुटकी काला नमक, बहुत सारे बर्फ, 4-5 पत्ते पुदीने के, हल्का सा नींबू डाल देंगे और जो हमने अभी चना सत्तू को पानी के साथ मिक्स किया था उसे भी डाल देंगे और बचे हुए खाली ग्लास में डाल देंगे पानी। फिर पानी डाल के इसे कर देंगे मिक्स और मिक्स करने के बाद हमारा चना सत्तू ड्रिंक रेडी है।